Please subscribe my YouTube channel One Plus Knowledge। हेलो फ्रेंड, आज आप लोगों के लिए साइंस का कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं जो कि बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ध्वनि का वेग सबसे अधिक होता है। तो ध्वनि का वेग सबसे अधिक होता है तो इसका सही आंसर है स्टील में। दूसरा क्वेश्चन है, किस रंग का तरंगदैर्घ्य कम होता है। किस रंग का तरंगदैर्घ्य कम होता है तो इसका सही आंसर है बैगनी। तीसरा क्वेश्चन है, वायु में ध्वनि का वेग शुष्क होता है। तो वायु में ध्वनि का वेग शुष्क होता है दाब से। चौथा क्वेश्चन है, प्राथमिक रंग कहलाता है। तो प्राथमिक रंग कहलाता है लाल, हरा और नीला। पांचवा क्वेश्चन है, तंबाकू में विषैला पदार्थ होता है। तो तंबाकू में विषैला पदार्थ क्या होता है दोस्तों, तो निकोटीन। हाँ तो दोस्तों, अगर आप लोगों को इसका आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दें। अगर वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। तो छठा क्वेश्चन है, कॉफीन कहाँ पाया जाता है। तो कॉफीन कॉफ़ी में पाया जाता है। चाय में क्या पाया जाता है, जो वो थीन पाया जाता है। सातवां क्वेश्चन है, नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है। नींबू का रस का पीएच मान कितना है, तो इसका सही आंसर है 2.2 से 2.4। तो कहीं कहीं 2.2 भी मिलता है, कहीं कहीं 2.4 भी मिलता है। तो अब कन्फ्यूजन ना हो, बिंदास मार दे। तो आठवां क्वेश्चन है, नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो नींबू में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो इसका सही आंसर है साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। नौवां क्वेश्चन है, बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है। तो बॉक्साइट किसका महत्वपूर्ण अयस्क है, तो इसका सही आंसर है एल्युमिनियम का। 10वां क्वेश्चन है, पीतल किसका मिश्र धातु है। पीतल किसका मिश्र धातु है, तो इसका सही आंसर है तांबा और जस्ता का। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया, VVI क्वेश्चन है। समझ गए दोस्तों, आप इसका आंसर ज़रूर से ज़रूर कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे, ताकि आपको पता चले कि ये क्वेश्चन सही है। हाँ तो दोस्तों, अगर इसमें कभी कभी क्वेश्चन कुछ अगर गलत भी मिल जाए तो अब कन्फ्यूजन ना हो, कभी कभी टाइपिंग में मिस्टेक हो जाता है। चलिए क्वेश्चन है 11 में, पारा का अयस्क क्या है। तो पारा का अयस्क क्या है, तो इसका सही आंसर है सिनेवार। तो 12 नंबर क्वेश्चन है, शुद्ध लोहा का शुद्धतम रूप क्या है। तो लोहा का शुद्धतम रूप क्या है दोस्तों, तो पिटवा लोहा है। 13 नंबर क्वेश्चन है, अधिकांश लोहा में प्राप्त किया जाता है। अधिकांश लोहा कहाँ से प्राप्त किया जाता है, तो इसका सही आंसर है हेमेटाइट से। 14 नंबर क्वेश्चन, मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लेषित रेशा क्या है। तो इसका सही आंसर है नायलॉन। ये सब क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन है जो कि आप लोग शायद जानते होंगे, फिर भी एक बार देख लीजिए क्योंकि इजी क्वेश्चन भी कन्फ्यूजन होता है। तो दोस्तों 15 नंबर क्वेश्चन है, गन पाउडर मिश्रण है। तो गन पाउडर किसका मिश्रण है, तो इसका सही आंसर है सल्फर, चारकोल और सोडा का। ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए 16 नंबर स्टार्ट करते हैं। टाका सोल्डर से बना मिश्र धातु है। टाका सोल्डर से बना मिश्र धातु कौन सा है, सीसा और टीन। चलिए 17 नंबर क्वेश्चन है, शुद्ध कोयला का प्रकार है। शुद्ध कोयला का क्या प्रकार है, तो शुद्ध कोयला एंथ्रासाइड होता है। 18 नंबर क्वेश्चन है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है। तो सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है, तो इसका सही आंसर है प्रोटीन। 16 नंबर क्वेश्चन है, पेट्रोल का मुख्य संगठन होता है। तो पेट्रोल का मुख्य संगठन होता है, तो इसका सही आंसर है ऑक्टेन। ऑक्टेन पेट्रोल का मुख्य संगठन होता है। चलिए 20 नंबर क्वेश्चन है, गौ दूध में पीलापन का कारण है। तो गौ दूध में पीलापन का कारण है कैरोटीन। चलिए 21 नंबर क्वेश्चन है, एसिड अम्ल बदल देता है। एसिड अम्ल बदल देता है, नीला लिटमस को लाल कर देता है। ये भी क्वेश्चन बहुत इम्पोर्टेंट है, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा, ज़रा भी कन्फ्यूजन ना हो। एसिड अम्ल बदलता है, तो इसका सही आंसर है नीला लिटमस को लाल कर देता है। 22 नंबर क्वेश्चन है, अमीनो अम्ल मिलता है। अमीनो अम्ल किस में मिलता है दोस्तों, प्रोटीन में। चलिए 23 नंबर क्वेश्चन है, एपी कल्चर किससे संबंधित है। एपी कल्चर किससे संबंधित है, ये है मधुमक्खी पालन से। हाँ तो दोस्तों, अगर आप लोगों को इसका आंसर पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दे। वीडियो को थोड़ा पॉज करके वीडियो का आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दे। चलिए 24 नंबर क्वेश्चन है, विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी। विषाणु द्वारा फैलने वाली तो बीमारी तो बहुत सारा है, तो इसका जो ऑप्शन में दिया हुआ था हम वही देखें।
तो आप लोगों को बता रहे हैं। तो विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी क्या है? तो पोलियो है। और भी बहुत सारा है विषाणु द्वारा फैलने वाली बीमारी। तो 25 नंबर क्वेश्चन है, मलेरिया रोग होता है, मलेरिया रोग किसके द्वारा होता है? तो इसका सही आंसर है मादा एनोफिलीज द्वारा होता है मलेरिया रोग। 26 नंबर क्वेश्चन है, आनुवांशिकता का जनक है, आनुवांशिकता का जनक क्या है? तो गेगरी मेंडल है। तो इसका पूरा नाम है गेगरी जॉन मेंडल। तो 27 नंबर क्वेश्चन है, पुरुष में जीन संगठन होता है। तो पुरुष में क्या जीन संगठन होता है? XY। 28 नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक उपभोक्ता होता है। तो प्राथमिक उपभोक्ता क्या होता है दोस्तों? शाकाहारी। 29 नंबर क्वेश्चन है, सहजीविकता का उदाहरण है, सहजीविकता का क्या उदाहरण है? तो इसका सही आंसर है लाइकेन। 30 नंबर क्वेश्चन है, जीन बना होता है। तो जीन हमारे शरीर में DNA के द्वारा बना होता है। हमारे शरीर में वृद्धि के लिए DNA बहुत ही इम्पोर्टेंट है। चलिए 31 नंबर क्वेश्चन है, लाइकेन सहजीवी पाया जाता है, लाइकेन सहजीवी पाया जाता है। तो इसका सही आंसर है शैवाल और कवक। 32 नंबर क्वेश्चन है, ऊर्जा का पिरामिड होता है। तो ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। चलिए 33 नंबर क्वेश्चन है, सबसे छोटा गुणसूत्र। हाँ तो दोस्तों सबसे छोटा गुणसूत्र, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है। सबसे छोटा गुणसूत्र क्या है? तो इसका सही आंसर है सबसे छोटा गुणसूत्र शैवाल है। तो इसी में दोस्तों आप लोग देखिए 34 नंबर, सबसे बड़ा गुणसूत्र, सबसे बड़ा गुणसूत्र हो गया टिलियन। सबसे बड़ा गुणसूत्र क्या है दोस्तों? टिलियन। चलिए 35 नंबर क्वेश्चन है, जीन शब्द का पता जोहानसन ने कब लगाया? तो जीन शब्द का पता जोहानसन ने 1909 में लगाया था। चलिए 36 नंबर क्वेश्चन है, DNA का क्रियात्मक इकाई है। तो DNA का क्रियात्मक इकाई है जीन। यह भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, साइंस का बहुत VVI क्वेश्चन है। चलिए 37 नंबर क्वेश्चन है, संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया था? तो संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया था? तो इसका सही आंसर है हरगोविंद खुराना। 38 नंबर क्वेश्चन है, डिप्थीरिया रोग से प्रभावित होता है कौन सा अंग? डिप्थीरिया रोग से हमारे शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इसका सही आंसर है गला। 39 नंबर क्वेश्चन है, मलेरिया रोग प्रभावित करता है। तो मलेरिया रोग किसको प्रभावित करता है? तो ये हो गया सही आंसर पीलिया। तो 40 नंबर क्वेश्चन है, शहद का मुख्य घटक क्या है? तो शहद का मुख्य घटक है फ्रुक्टोज। ये लास्ट क्वेश्चन था दोस्तों। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा तो कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।